Hello friends, welcome back to iDangle 247. So friends, first of all thanks for being here in my YouTube channel. तो फ्रेंड्स आज का जो टॉपिक है वो है टाइम एंड वर्क। आज के इस क्लास में मैं आप लोगों को टाइम एंड वर्क का बेसिक कंसेप्ट एंड शॉर्टकट मेथड बताऊंगी, ओके, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। ओके, तो वीडियो को इन तक बने रहें एंड यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें एंड बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिलते रहे। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट आप लोगों को टाइम एंड वर्क में वर्क का फॉर्मूला पता होना चाहिए। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? इफ़िशियंसी इनटू टाइम। ओके, वर्क का फॉर्मूला होता है इफ़िशियंसी इनटू टाइम। यहाँ पे डब्ल्यू जो है वर्क है, वर्क काम। ओके, ई इफ़िशियंसी है। ओके, इफ़िशियंसी को हिंदी में बोलते हैं कार्य क्षमता। ओके, टी टाइम है, समय। ओके, एंड सेकंड यहाँ पे एक और फॉर्मूला है M1D1H1 डिवाइडेड बाई W1 R1 इक्वल टू M2D2H2 डिवाइडेड बाई W2 R2। इस M का मतलब क्या है? M का मतलब नंबर ऑफ पीपुल। ओके, इसमें M2 का मतलब क्या है? अनदर नंबर ऑफ पीपुल। ओके, D का मतलब डे, H का मतलब आवर, सेम इसमें भी। ओके, वर्क, W का मतलब वर्क, R का मतलब रुपीज। ओके, तो इस फॉर्मूले का यूज कब करते हैं? जब कंपैरिजन में दिया हो क्वेश्चन, जैसे दे दे कि 20 आदमी, सपोज दे दे कि 20 आदमी किसी काम को 5 दिनों में करते हैं। ओके, तो 25 आदमी इसी काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? ओके, ऐसे निकालना। तो इस तरह से बनता है वो। ओके, तो निकाल सकते हैं आप लोग कैसे? 20 इंटू 5 डिवाइडेड बाई 25। तो दूसरा आदमी उस काम को कितने दिनों में कर सकता है? 4 डेज में। ओके, ऐसे निकालते हैं। ओके, एंड अब चलिए और भी कुछ कंसेप्ट जान लेते हैं। जैसे दे दे ए किसी काम को 20 दिनों में करता है। ओके, एंड बी किसी काम को 30 दिनों में करता है। ये आपका टाइम है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो ए एंड बी मिलके, दोनों मिलके इस काम को कितने दिनों में करेंगे? तो इसको कैसे निकालते हैं? इसको निकालने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा? जो टाइम दिया होगा उससे आप लोगों को एलसीएम निकालना होगा। तो इनका एलसीएम क्या होगा? एलसीएम होगा 60। ओके, एलसीएम कैसे निकलता है? जो दोनों से डिवाइड हो जाए। ओके, 60 दोनों से डिवाइड हो सकता है। ओके, अब आप लोगों को क्या करना होगा? अब आपको इफ़िशियंसी निकालना होगा। इफ़िशियंसी का फॉर्मूला क्या होगा? जैसे वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? इफ़िशियंसी इनटू टाइम। तो आपको इफ़िशियंसी निकालना है, तो इफ़िशियंसी का फॉर्मूला हो जाएगा वर्क डिवाइडेड बाई टाइम। ओके, तो यहाँ पे आप लोग को ए का इफ़िशियंसी निकालना है। तो ए का एफिशिएंसी निकालना है तो यहाँ पे वर्क क्या है? होल वर्क है 60, वर्क 60 है। ओके, ए का टाइम कितना है? 20 डेज है। ओके, इसको कैंसिल करेंगे तो कितना होगा? 3, यानी ए का एफिशिएंसी है 3। ओके, सेम ऐसे ही बी का भी वैसे ही करेंगे। 60 में 30 से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा? 2, यानी बी का एफिशिएंसी है 2। अब आपको क्या निकालना है कि दोनों ए एंड बी मिलके इस काम को, किसी काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? तो देखिए इसको कैसे निकालना होता है आपको। ए एंड बी का आपको टाइम निकालना है। ओके, कि ए एंड बी मिलके, दोनों का मिलके एक काम को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं। ओके, तो देखिए, तो आप लोगों को टाइम निकालना है तो टाइम के लिए आप लोगों को क्या पता होना चाहिए? ओके, तो देखिए वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? एक फॉर्मूला आप लोगों को पता होगा। तो जैसे टाइम आपको निकालना है तो वर्क डिवाइडेड बाई एफिशिएंसी। ओके, तो आपके पास वर्क कितना है? होल वर्क कितना निकाला आपने? होल वर्क क्या होता है? जो एलसीएम निकलता है वही आपका होल वर्क होता है। ओके, तो होल वर्क है 60, वर्क है 60। एफिशिएंसी कितना होगा? दोनों का निकालना है तो दोनों का एफिशिएंसी ऐड कर देंगे। 3 + 2 5। ओके, क्या होगा? 1 2 12। ए एंड बी मिल के इस काम को 12 दिनों में कर सकते हैं। ओके, इस तरह से क्वेश्चन होते हैं। ओके, और भी कुछ कंसेप्ट जान लेते हैं। जैसे दे दे ए का एफिशिएंसी 3 है। ओके, एंड बी का एफिशिएंसी 2 है, एंड ए एंड बी मिल के किसी काम को 12 दिनों में करते हैं। ओके, तो ए उस काम को कितने दिनों में करेगा एंड बी उस काम को कितने दिनों में करेगा? ऐसे निकालने के लिए आपको क्वेश्चन में दे सकता है। तो देखिए इसको कैसे निकालते हैं।
इसमें आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोगों को होल वर्क निकालना होगा। ओके, वर्क निकालना होगा। वर्क कैसे निकलता है, इफ़िशियंसी इनटू टाइम। ओके, तो इफ़िशियंसी इसमें क्या है, आपको इफ़िशियंसी पता है, यहाँ पे आप लोगों को टाइम क्या पता है, ए एंड बी का। ओके, 12। आपको इफ़िशियंसी क्या होगा, ए एंड बी का, यहाँ पे टाइम है तो ए एंड बी का इफ़िशियंसी कितना है, 3 एंड 2 5। इसको करेंगे मल्टीप्लाई, कितना हो जाएगा, 60। ओके, अब आपको क्या निकालना है कि ए अकेले उस काम को कितने दिनों में करेगा। तो वो वर्क आ गया आपका कितना, टाइम निकालना है, तो वर्क आ गया आपका 60 डिवाइडेड बाई इफ़िशियंसी करेंगे तो पता चल जाएगा, वर्क डिवाइडेड बाई इफ़िशियंसी, तो आपको टाइम निकल जाएगा ए का कि एक उस काम को कितने दिनों में करेगा, ए करेगा 20 दिनों में। ओके, एंड सेम बी को 60, इसका एफिशिएंसी क्या है बी का, 2, कैंसिल करेंगे 30। ओके, अब देखिए और कुछ और भी देखिए, जैसे दे दे ए का एफिशिएंसी 2 है। ओके, एंड बी का जो इफ़िशियंसी है, यहाँ पे इफ़िशियंसी है आपका, ओके 3 है, एंड सी का एफिशिएंसी 1 है, एंड बी एंड सी उस काम को 10 दिनों में, किसी काम को 10 दिनों में करते हैं। ओके, इफ़िशियंसी दे रखा है सबका। ओके, एंड दिया हुआ है कि बी एंड सी उस काम को 10 दिनों में करते हैं। ओके, तो आप लोग इसमें क्या निकाल सकते हैं, ए कितने दिनों में करेगा, बी कितने दिनों में करेगा, ओके सी कितने दिनों में करेगा उसी काम को। ओके, या फिर ए प्लस बी उस काम को कितने दिनों में करेंगे। ओके, या फिर ए प्लस सी उस काम को कितने दिनों में करेंगे। ओके, ये सब निकाल सकते हैं। कैसे, देखिए आप लोगों को क्या पता है, 10 डेज बी एंड सी काम करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप लोग होल वर्क निकाल सकते हो बी एंड सी का। तो बी एंड सी का होल वर्क कैसे निकलता है, वर्क इक्वल टू इफ़िशियंसी इंटू टाइम, सॉरी इफ़िशियंसी इंटू टाइम। तो टाइम कितना है, 10 है। ओके, इफ़िशियंसी बी एंड सी का कितना हो जाएगा, 40। ओके, होल वर्क आ गया 40। अब आपको क्या करना है, अब इसमें आप निकाल सकते हो कि एक उस काम को, किसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। जैसे होल वर्क कितना पता है आपको, 40। ओके, तो ए का एफिशिएंसी कितना है, 2 है, डिवाइड कर देंगे 20 डेज, आंसर हो जाएगा। ओके, सेम ऐसे ही ए प्लस बी उस काम को कितने दिनों में करेंगे, ये भी निकाल सकते हैं। ओके, तो देखिए होल वर्क कितना है, 40, एफिशिएंसी दोनों का ऐड करके डिवाइड कर देंगे, ए एंड बी का एफिशिएंसी 5 है। ओके, 8 डेज में करेगा ए एंड बी मिलके उसी काम को। ओके, तो ये तो कुछ कंसेप्ट मैंने बता दिया शॉर्टकट में। अब चलिए लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन करते हैं। ओके, तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में मिलते होंगे। ओके, जैसे दिया है ए इज़ ट्वाइस एज गुड एज बी एंड बी कैन कंप्लीट द वर्क इन 10 डेज, देन इन हाउ मेनी डेज ए कैन डू। क्या दिया हुआ है, ए किसी काम को, सॉरी ए जो है वो बी से दुगना है। ओके, मतलब ए का एफिशिएंसी बी के एफिशिएंसी से 2 टाइम्स है। ओके, दुगना है, एंड बी कैन कंप्लीट द वर्क इन 10 डेज, एंड बी जो है उस काम को 10 दिनों में कंप्लीट करता है। तो ए उसी काम को कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, ये निकालना है। ओके, जैसे दिया हुआ है ए, रेशियो में कर लेते हैं। ओके, ए जो है ट्वाइस है, इफ़िशियंसी ये है आपका। ओके, बी का दुगना है। ओके, एंड बी किसी उस काम को 10 दिनों में करता है। ओके, तो ए इसी काम को कितने दिनों में करेगा। तो देखिए सिंपली आप लोगों को क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई कर देना है 1 इंटू 10, जो एफिशिएंसी होगा बी का और जितने दिनों में काम कर रहा होगा उसको मल्टीप्लाई कर देना है, और जो ए का एफिशिएंसी होगा उससे डिवाइड कर देंगे, आएगा 5 डेज। इसका तो आप लोग ऐसे भी आंसर बता सकते हैं कि बी का एफिशिएंसी 1 है एंड ए का एफिशिएंसी 2 है, तो ए किसी काम को 10 दिनों में करता है, तो ए का एफिशिएंसी ज़्यादा है तो ए तो कम ही दिनों में समाप्त कर लेगा। ओके, तो ऐसे निकालना है। एंड सेकंड देखिए क्वेश्चन, ए कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन 20 डेज, ओके, एंड बी कैन डू इट इन 15 डेज, हाउ लॉन्ग विल दे टेक इफ बोथ वर्क टुगेदर। क्या दिया हुआ है, ए डू अ पीस ऑफ वर्क इन 20 डेज।
ओके, रेशियो में लिख लेते हैं, टाइम है, एंड बी कैन डू इट इन 15 डेज, उसी काम को बी 15 दिनों में करता है। तो ये हाउ लॉन्ग विल दे टेक इफ़ बोथ वर्क, यदि दोनों साथ में काम मिलकर करते हैं तो उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे। तो देखिए इसमें आप लोगों को मैंने क्या बताया था, ऐसे टाइम आप लोगों को दे दे तो और पूछ दे कि ए एंड बी मिलके उस काम को कितने दिनों में करेंगे, तो आपको सबसे पहले इसका एलसीएम निकालना होगा। ओके, एलसीएम जो निकलता है वो आपका होल वर्क होता है, तो इसका एलसीएम क्या होगा, एलसीएम होगा 60। ओके, एलसीएम क्या होता है, जो दोनों से डिवाइड हो जाए। ओके, अब इफिशियंसी निकाल सकते हैं। इफिशियंसी क्या होगा, इफिशियंसी होता है जैसे वर्क का फॉर्मूला होता है इफिशियंसी इनटू टाइम, तो इफिशियंसी का क्या हो जाएगा, वर्क डिवाइडेड बाई टाइम। तो आपका वर्क कितना आ गया है, वर्क जो होता है वो एलसीएम जो आता है वही आपका होल वर्क होता है, तो वर्क कितना है 60, टाइम 20 है, तो डिवाइड करेंगे तो कितना होगा 3। ओके, वैसे ही सेम इसको भी 4 हो जाएगा, 60 डिवाइडेड बाई 15, इतना आपका एफिशिएंसी निकल गया। तो आप लोगों को अब सिंपली क्या निकालना है, अब आपको निकालना है कि ए एंड बी मिलके उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे, तो टाइम निकालना है। ओके, टाइम इक्वल टू वर्क डिवाइडेड बाई इफिशियंसी होता है, तो ए एंड बी का निकालना है। ओके, ए एंड बी का वर्क कितना है, होल वर्क 60 है, इफिशियंसी दोनों का कितना हो जाएगा 3 + 4 7, ये आपका आंसर हो गया। इसको आप लोग पूर्णांक में भी निकाल सकते हो, कितना होगा 8 पूर्णांक 4/7 डेज। ओके, अब चलिए थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है, ए कैन डू पीस ऑफ वर्क इन 12 डेज, ओके, एंड बी इज 60% मोर इफिशियंट देन ए। ओके, तो इसमें आप लोग को क्या करना है, रेशियो निकालिए ए एंड बी का। क्या यहाँ पे बोला है, यहाँ पे क्या बोल रहा है, ए कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन, ए किसी काम को 12 दिनों में कर सकता है। ओके, एंड बी इज 60% मोर इफिशियंट देन ए, बी जो है ए से 60% ज़्यादा इफिशियंट से काम कर सकता है। ओके, देन क्या निकालना है, हाउ मेनी डेज बी कैन वर्क, तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में कर सकता है। ओके, तो इसमें देखिए आपको क्या करना है, इफिशियंसी क्या दिया हुआ है 60% मोर है बी, तो सपोज ए को 100 मान लिया, तो बी कितना हो जाएगा 160, इसको कैंसिल करेंगे तो कितना हो जाएगा, 0 कैंसिल हो जाएगा, 5 8। ओके, ये आपका इफिशियंसी आ गया। अब आपको क्या पता है कि ए 12 दिनों में करता है। ओके, तो आपको टाइम, यहाँ पे टाइम पता है एंड इफिशियंसी पता है, तो वर्क निकाल सकते हैं 12 × 5 60, होल वर्क आ गया आपका 60। अब आपको क्या निकालना है कि बी उस काम को कितने दिनों में करेगा, तो क्या करना है 60 डिवाइडेड बाई बी का इफिशियंसी कितना है 8, कैंसिल करेंगे कितना होगा, हो जाएगा 7.1/2 डेज। ओके, बी को उस काम को करने में लगेगा इतना। ओके, तो चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या है। फोर्थ क्वेश्चन, ए इज 2 टाइम्स मोर इफिशियंट देन बी, ए जो है बी से 2 टाइम्स मोर इफिशियंट है। ओके, इफ दे कंप्लीट अ वर्क इन 30 डेज दे देन फाइंड द टाइम्स रिक्वायर्ड बाई इज टू कंप्लीट द वर्क इंडिविजुअली। क्या दिया हुआ है, ए जो है बी से 2 टाइम्स मोर है। ओके, यहाँ पे 2 टाइम्स मोर दिया हुआ है। ओके, मोर। ओके, तो इसको रेशियो में कैसे लिखेंगे, ए सपोज बी 1 है, बी का एफिशिएंसी 1 है, तो ए का एफिशिएंसी कितना होगा, 2 अधिक है तो 3 हो जाएगा। ओके, 3 हो जाएगा। इफ़ दे कंप्लीट अ वर्क इन 30 डेज, यदि दोनों मिलके उस काम को 30 डेज में कंप्लीट करते हैं। ओके, ए एंड बी मिलके इस काम को 30 डेज में कंप्लीट करते हैं। ओके, 30 डेज में करते हैं। अब आपको क्या निकालना है, होल वर्क। होल वर्क पहले निकाल लीजिए, सबसे पहला काम यही होना चाहिए। होल वर्क कैसे निकलता है, 30 डेज में काम कर रहे हैं, इफिशियंसी दोनों का कितना है 3 और 1 है, 120 इफिशियंसी हो जाएगा। इंडिविजुअली वर्क निकालना है कि एक उसी काम को कितने दिनों में करेगा, तो होल वर्क कितना है 120, ए का एफिशिएंसी 3 है।
ओके। बी का भी वैसे ही 120/1 कितना हो जाएगा 40, इसका 120 डेज ही दोनों का आ गया। ओके, अब चलिए फिफ्थ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्या दिया हुआ है, रमन कैन डू half of the work in 8 days while Aman can do 1/3 of the work in 6 days. How long will it take for both of them to finish the work? क्या दिया है, रमन किसी काम को, रमन कैन डू हाफ ऑफ द वर्क मतलब 1/2 वर्क वो 8 दिनों में करता है। ओके, 8 दिनों में करता है। वाइल अमन कैन डू 1/3, अमन जो है 1/3 ऑफ वर्क का 6 दिनों में करता है। ओके, हाउ लॉन्ग विल इट टेक फॉर बोथ ऑफ देम टू फिनिश द वर्क, तो दोनों मिलके उस काम को, रमन एंड अमन दोनों मिलके उस काम को कितने दिनों में करेंगे। ओके, तो इसको देखिए कैसे निकालना है। तो सबसे पहले तो वर्क निकालना है, क्या हो जाएगा, कैसे, यहाँ 8 को 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 16 हो जाएगा। ये रमन का है, ओके, ये अमन का है, तो अमन का कितना होगा वर्क 18 डेज। यानी एक काम 18 डेज में करेगा। ओके, अब देखिए, अब आपको क्या निकालना है, अब आपको क्या पता चल गया, रमन एंड अमन का जो है टाइम दिया हुआ है कि रमन कितने दिन काम कर रहा है 16, एंड एक वर्क को 16 दिनों में कर रहा है, एंड वन वर्क को अमन जो है 18 दिनों में कर रहा है। ओके, तो अब आप इफ़िशियंसी निकाल सकते हो। ओके, इफ़िशियंसी क्या होगा, इन दोनों का जो एलसीएम होगा वही इफ़िशियंसी होगा। दोनों का इफ़िशियंसी जो एलसीएम होगा क्या होगा 144। ओके, अब इफ़िशियंसी निकाल सकते हैं, कितना होगा 9, 8। ओके, कैंसिल करके जैसे 144 को 16 से डिवाइड करेंगे तो 9 होगा, एंड 144 को 18 से डिवाइड करेंगे तो 8 होगा। ओके, एंड अब क्या निकालना है आप लोगों को कि दोनों मिलके उस काम को कितने दिनों में करेंगे। ओके, रमन एंड अमन दोनों मिलके उस काम को कितने दिनों में करेंगे। तो आप लोगों को क्या निकालना है, टाइम निकालना है। तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, वर्क इक्वल टू होता है इफ़िशियंसी इनटू टाइम। तो टाइम का होगा वर्क डिवाइडेड बाय इफ़िशियंसी। तो वर्क कितना है, होल वर्क 144 आ गया है। जो एलसीएम होता है वही होल वर्क होता है। ओके, अब क्या करना है, इफ़िशियंसी, तो दोनों का निकालना है ना, तो दोनों का इफ़िशियंसी ऐड कीजिए, कितना होगा 17। ओके, पूर्णांक में कितना हो जाएगा 8, पूर्णांक 8/17 डेज। रमन एंड अमन उस काम को इतने दिनों में करेंगे। ओके, सो फ्रेंड्स, आई होप आप लोग को यह वीडियो पसंद आया होगा। एंड यह पार्ट 1 था। पार्ट 1 में मैंने बेसिक क्वेश्चन एंड बेसिक कंसेप्ट आप लोगों को समझाए हैं। ओके, एंड जो नेक्स्ट पार्ट आएंगे उसमें और भी अच्छे क्वेश्चन होंगे। ओके, मॉडरेट टू हाई लेवल के क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। ओके, तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। ओके, तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। ओके, थैंक यू फ्रेंड्स, हैव अ नाइस डे।